हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस मॉड्यूल के बारे में। ये मॉड्यूल अभी यूट्यूब पे बहुत ही पॉपुलर हुआ है। सब इसी मॉड्यूल के बारे में वीडियो बना रहे हैं और इसको अच्छा बता रहा है, बाकी ये बिल्कुल अच्छा है नहीं। तो देखिए दोस्तों, इस मॉड्यूल में तो आपको सब रंग का सुविधा आपको मिल जाता है। जैसे एक ऑन ऑफ स्विच मिलता है, पेन ड्राइव लगाने के लिए अलग ऑप्शन मिलता है, मेमोरी कार्ड का ऑप्शन मिलता है, आक्स के लिए ऑप्शन मिल जाता है, पॉज प्ले, नेक्स्ट, सभी रंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है। फिर भी इस मॉड्यूल के साथ जो दिक्कत है, आप बनाएंगे तो देखिए इसका आईसी में, इसमें देखिए एक छोटा सा आईसी लगा हुआ है, बाकी ये आईसी सिर्फ 3 वाट में है। यहाँ पर आपको देखा गया कि ये स्टूडियो है, बाकी ये स्टूडियो है नहीं, ये मोनो में चलता है और सिर्फ इसका 3 वाट का आउटपुट है। और बात किया जाए इस मॉड्यूल के और एक दिक्कत के बारे में, तो इस मॉड्यूल का जो आउटपुट है बहुत ही बेकार सा आउटपुट है, फटा सा साउंड है। तो हम आपको साउंड टेस्ट भी करा के दिखा रहे हैं। और एक बात इसमें देखिए, अगर स्टूडियो रहता तो यहाँ पर 2 कनेक्शन के लिए पुल दिया रहता। बाकी देखिए यहाँ पर एक बैटरी का कनेक्शन और एक सिंगल स्पीकर का कनेक्शन दिया हुआ है। शायद आपको विश्वास नहीं होगा कि स्टूडियो है, तो हम आपको मल्टीमीटर में चेक करा के दिखा रहे हैं जी स्टूडियो है कि मोनो है। तो इसको चेक करने के लिए मल्टीमीटर को हम मोड पर सेट करेंगे। देखिए स्पीकर प्लस, यहाँ पर स्पीकर प्लस, देखिए बीप दे रहे हैं। माइनस पे हम देख रहे हैं, देखिए यहाँ पर भी बीप दे रहा है। इसका मतलब है दोनों का कनेक्शन एक है, ये स्टूडियो बिल्कुल नहीं है। चलिए दोस्तों, हम इसको कनेक्शन करते हैं और इसका साउंड टेस्ट करके देखते हैं। तो कनेक्शन काफ़ी इजी है, यहाँ पर पिन लगा हुआ है। यहाँ पर हम इसको पिन पर कनेक्शन करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, ऑन तो हो गया। हम स्पीकर का कनेक्टर हमारा खो गया है, तो हम इसको डायरेक्ट सोल्डरिंग करके चालू करेंगे। तो दोस्तों, हमने कनेक्शन कुछ इस तरह से कर लिया है। तो अब हम इसको चालू करके देखते हैं। Bluetooth mode. Paired. तो हमें नो कॉपीराइट एक म्यूजिक लगा रहे हैं। देख सकते हैं कितना फटा सा साउंड है इसका। तो आप लोग को साउंड का अंदाज़ा हो गया कैसा साउंड है इसका। तो वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। प्लीज़ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके थोड़ा मोटिवेशन और बढ़ा दीजिए और वीडियोज़ को लाइक भी करिए।